हेलो फ्रेंड्स, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू कंटेंट्स की जानकारी पाने के लिए इस घंटे के बटन को ज़रूर दबाएं। हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि ट्रेन में कंफर्म सीट कैसे बुक करते हैं। मतलब पूरा कंफर्म सीट, आपको वेटिंग लिस्ट नहीं करना पड़ेगा। बस आप कोई भी ट्रेन जो स्टार्ट होता है उसके 4 घंटे पहले तक ऐसे बुक कर सकते हैं। सबसे पहले आपको एक ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा, ई ट्रेन इन्फो यहाँ पे डाउनलोड कर लीजिए और उसमें जाके चेक कीजिए करंट बुकिंग एबिलिटी पर। जैसे मुझे अभी जाना है हावड़ा टू पटना, तो मैं यहाँ डाल देता हूँ और चेक कर लेता हूँ। यहाँ पे देखिए उपासना एक्सप्रेस में एबिलिटी 2 बता रहा है। यहाँ से आप चेक करने के बाद बैक हो जाएंगे और IRCTC का जो वेब ऐप है IRCTC रेल कनेक्ट, वहाँ पर जाएंगे, टाइप करेंगे हावड़ा से पटना जाने के लिए आज मुझे ट्रेन चाहिए। तो यहाँ पे देख लीजिए उपासना एक्सप्रेस में 3rd AC में अवेलेबल है 2। यहाँ से बुक कर लेंगे। यहाँ बुकिंग डिटेल्स भरने के बाद आप बुक कर लीजिए। इस तरह से आप